الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان ليلة النصف من شعبان نادى مناد هل من مستغفر أستغفره وهل من سائل فأعطيه إلا لمشرك أو لزانية بفرجها صدق اللہ العظیم. ندیا مجھے نشان منزل اے حکیم تو نے, ندیا نشان منزل مجھے اے حکیم تو نے, مجھے کیا گلہ ہو تجھ سے تو نہ رہ نشی نہ راہی. میرے حلقہ سخن میں ابھی زیر تربیت ہیں, میرے حلقہ سخن میں ابھی زیر تربیت ہیں, وہ گدا کے جانتے ہیں رہو رسم کج کلاہی. تو عجم ہو یا عرب ہو تیرا لا الہ الا, تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا, لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دین گواہی. چاہتے سب ہیں کہ ہو اوج ثریا پہ مقیم, چاہتے سب ہیں کہ ہو اوج ثریا پہ مقیم, پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے عقل سلیم. ادب و احترام کے لائق میرے بزرگوں, نوجوان ساتھیوں, دینی بھائیوں, ہم نے آپ لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ کی تعریف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک پڑھنے کی کوشش کی ہے. اس حدیث پاک کا تعلق شب برات سے ہے, یعنی ماہ شعبان کے 15ویں تاریخ کی رات سے ہے, اور اس کے علاوہ بھی بے شمار حدیث مبارکہ ہیں جن کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پورے مہینے اور اس ایک خاص رات جسے ہم اور آپ شب برات کہتے ہیں, ان کے متعلق ارشادات فرمودات کو واضح کیا ہے. گزشتہ جمعہ ہمارے سامنے, ہم لوگوں کے سامنے اس پورے مہینے سے متعلق باتیں آئی تھیں, اور اس جمعے کو انشاءاللہ تعالی انہی حدیث مبارکہ کے ضمن میں, حدیث مبارکہ کی روشنی میں, خاص طور سے یہ شب برات, یہ سبرات کے رات کی فضیلت, اس کی اہمیت اور اس کا کیا مقام ہے دین کے اندر, اور ہمیں اس رات کے اندر کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے, کس اعمال کو انجام دینا چاہیے اور کس اعمال سے ہمیں پرہیز اجتناب کرنا چاہیے, بچنا چاہیے, بس یہی دو باتیں سامنے رکھنی ہیں. ہم اور آپ جانتے ہیں اور بخوبی جانتے ہیں کہ ہم سب کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کے سامنے اور اپنی امت کی تعلیم کے لیے ہر ہر عمل کو واضح طور پر عمل کر کے صحابہ کرام سے عمل کروا کر کے دکھلایا ہے, بتلایا ہے. تو جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اور آپ کی سنتیں اور آپ کا طریقہ دیگر اعمال کے اندر دیگر موقع سے بالکل واضح نمایاں اور آشکارا ہے, اسی طریقے سے شب برات اور ماہ شعبان کے مہینے کے اندر بھی آپ کی سنتیں اور آپ کا طریقہ کار بالکل آشکارا اور واضح ہے.
इस रात के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल किया है और अपनी उम्मत को जो तालीम दिया है, वो सारी तालीमात का ताल्लुक अल्लाह ताला से अल्लाह के बंदे का रिश्ता जुड़ जाए और जो कमी, जो कोताही, जो गलती बंदों से हो जाती है, उस गलती को बंदा अपने अल्लाह के सामने रो रो करके, गिर गिरा करके माफ़ करवा ले। पूरी तालीमात का खुलासा यही है। गुज़श्ते जुमा बात आई थी कि हमारे दरमियान बाज़ हज़रात ऐसे भी हैं जिनका ये ख्याल है कि इस महीने और इस रात की कोई फजीलत नहीं है, ख़ास तौर से शब बारात की। इसका अंदर जागना, अल्लाह की इबादत करना, कुरान पाक की तिलावत करना, दुरूद पाक पढ़ना, तौबा व इस्तग़फ़ार पढ़ना, ये सारी चीज़ों को अबस, बेकार और बिदात और दीन के अंदर एक नई चीज़ का ईजाद तसव्वुर करते हैं, समझते हैं, जानते हैं। हमारा और आपके माबैन, आपके दरमियान ऐसे लोग हैं। तो हदीस मुबारक के जो कबूल करने का और रद्द करने का और किसी हदीस पर अमल करने का जो मेयार मुहद्दिसीन एज़ाम ने बनाया है, कायम किया है, वो दो तरह के हैं। और ये तमाम फजीलतों, तमाम बरकतों, सारी सआदतों और सारी खुशकिस्मतियों से पल्ला झाड़ने का हीला और बहाना ये तराश लिया गया, ये तलाश कर लिया गया है कि सारी हदीस मुबारक जो इस रात की फजीलत में वारिद हुए ज़ईफ़ हदीस है। अब जो हजरात गैर तालीम याफ्ता हैं, जो हदीस का इलम जिनके पास नहीं है, उनसे मैं कैसे बतलाऊँ कि ज़ईफ़ हदीस किसे कहते हैं और सही हदीस किसे कहते हैं? ये तो उलमा जानते हैं, उलमा की इस्तलाह है ये। लेकिन मुहद्दिसीन ने एक फ़ैसला किया है कि हदीस अगर ज़ईफ़ है लेकिन अगर कई रावियों से वो मरवी है, उसका रवायत करने वाले, बयान करने वाले एक से ज़ायद साहबा कराम, एक से ज़ायद रावी हैं, तो वो हदीस ज़ौफ़ के दर्जे से उठ करके हसन के दर्जे में आ जाती है, यानी काबिल कबूल हो जाती है। अब इसकी मिसाल ये समझिए कि हदीस पाक के अंदर कोई एक बात है, उस बात को अल्लाह के नबी से सिर्फ़ एक सहाबा ने एक ही हदीस मुबारक के अंदर बयान किया है, और फिर उसके बाद जो हदीस का सिलसिला चलता है जिसे उलमाए कराम रवायत कहते हैं, जिसे सनद कहते हैं, उसके अंदर जो रावी ज़ईफ़ होता है बयान करने वाला, ये बुरी इल्मी तफसील है जो मैं समझता हूँ कि आवाम के समझ की चीज़ नहीं है। बस मैं एक इशारा करता चलूँ कि ऐसी हदीस जिसके बयान करने वाले एक ही रावी हों लेकिन कई रावी उसके अलावा हो, दिगर रवायत से उसकी तायीद होती हो, दिगर रवायात से उसकी तौसीक होती हो, तो ऐसी हदीस मुबारक हसन के दर्जे में आ जाती है और उस पर अमल करना ज़रूरी होता है। तो माह शाबान की जो ये अजीम रात है जिसे शब कदर या शब बारात कहा जाता है, तो इस रात की फजीलत में जो हदीस मुबारक अल्लाह के नबी से मरवी है, रवायत की गई हैं, जो हदीस मुबारक हम तक और आप तक पहुंची है, उस हदीस मुबारक, उन तमाम हदीस आम तौर पर ऐसा ही है। लेकिन इसके अलावा सही हदीस भी है जिसका कबूल करना, जिसको मानना तमाम लोगों के लिए ज़रूरी है, उसके अंदर रद्दो कदा और रद्द करने की कोई गुंजाइश नहीं है। और इस हदीस मुबारक के रावी हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला मशहूर सहाबी है, वो फरमाते हैं, हदीस पाक का खुलासा यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब इस महीने के निसफ़ की रात होती है, शाबान के महीने की निसफ़ की जब रात होती है, यानी 15वीं तारीख की जब रात होती है, तो अल्लाह ताला अपने सारी कायनात के अंदर सारे मखलूकात और ख़ास तौर से इंसानों के दरमियान उसके सामने मुतवज्जे होते हैं अपनी ख़ास रहमतों के साथ, और फिर तमाम मोमिनीन को मुआफ़ कर देते हैं सिवाय दो लोगों को। दो लोगों की मगफरत नहीं होती, एक मुशरिक की, एक अल्लाह के साथ शिर्क करने वाले की, और दूसरी रवायत में आया है कि जिना करने वालों की। इसी तरीके से एक और हदीस मुबारक है जिसका रावी हज़रत अबू सालबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, उनके हदीस मुबारक के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि इदा काना निसफ अल-लैल नादा मुनादिन हल मिन मुस्तगफिरिन फास्तगफरहु वहल मिन साइलिन फाअअतियहु ला यसअलु अहदुन शैअन इल्ला अअतैतहु इल्ला लिमुशरिकिन। यह हदीस मुबारक हज़रत अबू सालवा की रवायत है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जब शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात होती है, यानी शब बारात की रात में, एक फरिश्ता आवाज़ लगाता है, निदा लगाता है, आवाज़ बुलंद करता है,
کہ ہر ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا، اللہ کی جانب سے آواز لگوائی جاتی ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا جس کی میں مغفرت کروں، ہے کوئی سوال کرنے والا مانگنے والا جسے میں عطا کروں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور اس حدیث مبارکہ کی راوی ہم سب کی اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس رات کے اندر اللہ تعالی تمام لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں سوائے دل کے اندر کینہ رکھنے والوں کے، جس کے دل کے اندر کینہ ہوتا ہے اس کی مغفرت اس رات میں نہیں ہوتی۔ اور ایک بڑی مشہور حدیث مبارکہ ہے جس کو علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور و معروف کتاب صحیح الترغیب و ترہیب میں بیان کیا ہے۔ کتاب کا نام ہے ترغیب و ترہیب، اور علامہ البانی نے اس کتاب کی تمام صحیح حدیث مبارکہ کو ایک جمع کیا ہے اور اس کتاب کا نام رکھا صحیح الترغیب و ترہیب۔ اس حدیث اس کتاب کے اندر اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حدیث مبارکہ جو بہت مشہور ہے اور لمبی حدیث ہے اس کو بیان کیا۔ کیا حدیث مبارکہ کے اندر حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، حدیث پاک کے الفاظ، ان عائشة رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اتانی جبریل فقال ان هذه ليلة النصف من شعبان وللہ فیہا عتقاء شعوری کلب بنی شعوری غنم بنی کلب ولا ينظر اللہ تعالی فیہا لمشرک ولا شاحن ولا قاطع رحم ولا عاقل لوالديه، اور یہ حدیث مبارکہ ولا مسبل، یہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں۔ اس حدیث پاک کے اندر بھی وہی باتیں ہیں جو پہلے بیان کی گئی ہے، تمام حدیثوں کا خلاصہ اور تمام حدیثوں کا مطلب تقریباً ایک ہی ہے، کسی میں زیادہ واضح ہے، کسی میں ایک بات بڑی ہوئی ہے، کسی میں ایک بات کم ہے، لیکن تمام کا خلاصہ یہی ہے کہ اس رات کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی، بے شمار بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں، اسے معاف کر دیتے ہیں۔ یہ حدیث مبارکہ جو پڑھی گئی ہے اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات کے اندر قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بال کے برابر اپنے بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں، لیکن اس رات کے اندر اللہ تعالیٰ چھ لوگ ایسے ہیں جس کی جانب اپنی رحمت نظر نہیں پھیرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت اس رات کے اندر بھی چھ لوگوں کی جانب متوجہ نہیں ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان چھ لوگوں کو معاف نہیں کرتا، وہ چھ ایسے بدقسمت بدبخت اور اللہ تعالیٰ کے دربار سے ٹھکرائے ہوئے ہیں، دھتکارے ہوئے ہیں، راندہ درگاہ بنا دیے گئے ہوئے ہیں کہ جب تک وہ عمل، وہ برائی، چھ برائی چھ آدمی کے اندر رہے گی اللہ اس کی مغفرت نہیں کرے گا، حتیٰ کہ اس رات کے اندر کیوں نہ ہو۔ وہ چھ برائی کیا ہے؟ حدیث مبارکہ کے الفاظ سب سے پہلے ولا لمشرکین، مشرک آدمی ہے، دل کے اندر اللہ کا یقین ہے کہ اللہ ایک ہے، سب کچھ کرتا، دھرتا، کھانا پلانا، مارنا جلانا سب کچھ اللہ تعالیٰ کرتا ہے، لیکن ساتھ میں دل کے اندر اللہ کے ساتھ ساتھ کسی کو بھی شریک کر دیا، شامل کر دیا۔ تو ایسا آدمی جس کا ایمان فاسد ہو جائے، جس کے ایمان کے اندر، عقیدے کے اندر شرک آ جائے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا دے، حتیٰ کہ اگر کسی نے نبی کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا دیا کہ نبی اللہ کے برابر ہے، تو ایسا آدمی چاہے اپنے سر کو پٹک کر کے مسجد میں اس رات کے اندر اپنی جان قربان کر دے، اللہ اس کی مغفرت نہیں کر سکتا۔ حدیث پاک کے الفاظ۔ دوسرا شخص کون ہے؟ ولا للشاحنین، ایسا آدمی جو اپنے دل کے اندر ایک دوسرے کا کینہ پال رکھا ہو، دل کے اندر کینہ ہے ایک دوسرے ایمان والے بھائی کا، ہمارا دینہ، ہمارا سینہ کینوں سے بھرا پڑا ہے، مملو ہے، بالکل پر ہے، اور ہم ساری رات شب برات کے اندر اللہ کے سامنے بیٹھ کر کے روتے رہے، دعا کرتے رہے، اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا جب تک کہ ہم کینوں کو دور کر کے اللہ کے سامنے سچی توبہ نہ کر لیں۔ تیسرے نمبر پہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس عظیم رات کے اندر، اس مغفرت والی رات کے اندر، جب اللہ کی مغفرت بالکل واضح ہوتی ہے، عیاں ہوتی ہے، ہم اور آپ ذرا تصور کریں کہ ایک بکری کے اوپر کتنے بال ہیں، ذرا کوئی گنتی کر کے بتلا دے، ہے ممکن کروڑوں بال ہوں گے، لاکھوں ہوں گے، بالکل ان گنت بال ہیں،
लेकिन अम्मा आयशा की जो हदीस मुबारका है इसके अंदर अल्लाह के नबी का कौल ये कि पूरा कबीला, खानदान, पूरी एक बस्ती, पूरा एक इलाका जिसे बनू कल्ब कहा जाता था, और अल्लाह के नबी के ज़माने में उस कबीले के अंदर बकरियां सबसे ज़्यादा पाली जाती थी, सबसे ज़्यादा बकरियां उस कबीले के अंदर हुआ करती थी, और उस पूरे कबीले के अंदर न जाने कितनी बकरियां हैं, और फिर उस बकरियों के बाल के बराबर अल्लाह ताला एक एक करके बंदों की मगफरत फरमाते किसी न किसी बहाने से। लेकिन इसी हदीस मुबारका के अंदर अल्लाह के नबी का यह कौल है कि 6 बुराई ऐसी है, 6 लोग ऐसे हैं जिसकी मगफरत इस रात के अंदर भी नहीं होती। नंबर 1 मुशरिक, नंबर 2 कीना परवर, दिल में कीना रखने वाला, हदीस पाक के अल्फाज वला लिशाहिनिन, और तीसरे नंबर पर अल्लाह के नबी ने रखा है वला लिकत्ई रहमिन, रिश्तेदारी को तोड़ने वाला आदमी, रिश्तेदारी को ख़त्म करने वाला आदमी, आपस की जो रिश्तेदारी है, खाला की, फूफा की, मामू की, भाई की, बहन की, चचा की, खानदान की जितनी रिश्तेदारियां हैं, तमाम से झगड़ा करके, लड़ाई करके, किसी रंजिश की वजह से, किसी बदमाशी की वजह से, किसी शैतानी अमल और हरकत की वजह से कत ताल्लुक कर लिया, रिश्ते को ख़त्म कर दिया, तोड़ दिया, खबरगिरी नहीं की, तो ऐसे लोगों की भी अल्लाह ताला मगफरत नहीं करेगा। और चौथे नंबर पर अल्लाह के नबी ने किसको रखा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 3 लोगों के बाद, गौर से सुनिए और याद रखिए पूरे हदीस पाक का खुलासा, एक मुशरिक जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराता हो, चाहे नबी को ठहराए, चाहे वली को ठहराए, चाहे कुतुब को ठहराए, चाहे अब्दाल को ठहराए, चाहे गौसे पाक को ठहराए, चाहे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी को ठहराए, किसी को भी ठहरा दिया अल्लाह के साथ, चाहे कारोबार को ठहराए, चाहे दुकान को, मकान को ठहरा दे, और ये कह दे कि दुकान और मकान नहीं रह सकता, तुम भूखे मर जाएंगे, तो ये असबाब का इकरार नहीं है बल्कि अल्लाह की कुदरत का इनकार है, ऐसे लोगों की मगफरत नहीं होती। और दूसरे नंबर पर शाहिन, तीसरे नंबर पर रिश्तेदारी को ख़त्म करने वाला, और चौथे नंबर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसका बयान फरमाया है वो है वला लिमुसबिलिन, तकब्बुर की वजह से, गुरूर की वजह से, घमंडी की वजह से, अपने आप को बड़ा समझने की वजह से अपने लुंगी को या अपने पैंट को या अपने पैजामा को टखनों से नीचे लटकाने वाले आदमी की मगफरत नहीं होती है। वला लिमुसबिलिन, लुंगी पहना हुआ है लेकिन टखना जो है गोले गोल हड्डी जो होती है पाँव के अंदर वो ढपा हुआ है, वो हड्डी ढपी हुई है, पैंट पहन रखा है लेकिन हड्डी ढपी हुई है, लुंगी पहन रखा है किसी ने लेकिन हड्डी ढपी हुई है, और जब तक इस गुनाह से तौबा नहीं करता अल्लाह ताला उसकी मगफरत नहीं फरमाते। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वला लिमुसबिलिन वला लिआकिल लिवालिदैहि, आकिल लिवालिदैहि, माँ बाप का नाफरमान बंदा, माँ बाप को तकलीफ देने वाला बंदा, माँ बाप पर जुल्म जोर के पहाड़ तोड़ने वाला शख्स, माँ बाप के हक को मारने वाला शख्स, माँ बाप की बेइज्जती करने वाला शख्स, माँ बाप के अजीम साये को अल्लाह की अजीम नेमत ना समझ करके माँ बाप की बेहरमती करने वाला शख्स। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि इस रात के अंदर भी अल्लाह ताला माँ बाप के नाफरमानों को, माँ बाप के गद्दारों को, माँ बाप के हक तलफों को माफ़ नहीं करता। वला लिआकिल लिवालिदैही, आज हमारे मुआशरे में, हमारे समाज में, हमारे दरमियान में न जाने कितने नौजवान हैं जो कभी गुस्से में तो कभी न जाने किस किस हीले से, किस किस बहाने से अपने माँ बाप को तकलीफ पहुँचाए हैं, और पहुँचा करके हम ये समझते हैं, ये तसव्वुर करते हैं, ये ख्याल करते हैं कि आज की रात रो करके, इबादत कर करके, जाग करके अल्लाह को मना लेंगे, तो मुमकिन नहीं है। बिल्कुल साफ तौर पर सुन लीजिए, आपकी दुआएँ बांध करके आपके मुँह पर मार दी जाएगी, आपकी इबादतें बांध करके आपके मुँह पर फेंक दी जाएगी, आपकी तस्बीहात और आपके दुरूद पाक और आपके फातिहा और नियाज को अल्लाह ताला टुकड़ी में बांध करके, लपेट करके मुंह पर मार देगा मैदान महशर में, जब तक कि माँ बाप से माफ़ी मांग करके अपने माँ बाप को राज़ी न कर लो। हम ये समझते हैं कि माँ बाप की बेहरमती और माँ बाप की हक तलफी, माँ बाप से लड़ाई करना, झगड़े करना और फिर उनको जलील करना, घर से निकाल देना, खाना बंद कर देना, ये सब हम इसमें अंदर अपनी मर्दानगी और अपने आप को एक तरक्की याफ्ता तसव्वुर करते हैं। ये फटकार है अल्लाह के जानिब से कि अल्लाह ने तुमसे तुम्हारे बाप का साया जिंदा में रहते हुए छीन लिया है। नौजवानों को सोचना चाहिए, कुरान मुकद्दस कहता है कि अपने बाप के सामने कभी उफ भी मत कहो, अपनी माँ के सामने कभी उफ भी मत कहो,
उन्हें मारना, उन्हें गालियां देना, उनके सामने डांट कर बोलना, उन्हें जलील करना, उन्हें ताना देना और माँ बाप को ये कहना कि तुम्हारी वजह से घर में झगड़ा होता है, तुम्हारी वजह से हमारी बीवी पर ये जुल्म होते, ये सितम होते, हमारी बीवी को तुम्हारी वजह से चैन नहीं मिलता है, बदकिस्मत है ऐसा नौजवान, बदबख्त है ऐसा नौजवान, और अल्लाह ताला के दरबार से भगा दिया हुआ है, लौटा दिया हुआ है, धुतकारा हुआ है। इसलिए होश के नाखून ले जरा समझे कि अगर हमने अपने माँ बाप की नाफरमानियाँ की है, अपने माँ बाप को नाराज कर रखा है, अपने माँ बाप के पाँव को दबाकर, उनके हाथ को चूम करके अगर हमने अल्लाह को राजी नहीं किया, अगर अपने माँ बाप को राजी नहीं किया, तो अल्लाह कभी राजी नहीं हो सकता जब तक कि इस गुनाह से तौबा ना कर दे। अपनी गलतियों की माफ़ी मांग करके अपने माँ बाप के सामने जब तक के माँ और बाप को राज़ी नहीं कर लें, उस वक्त तक के शबे बारात के अंदर पूरी रात हम अपने नाक को रगड़ते रह जाएं, मुसल्ला को अपने आंसुओं से तर कर दें, यकीन जानिए आपकी मगफरत नहीं हो सकती जब तक के माँ बाप आपसे नाराज़ रहेंगे। ये शरीयत है, दीन है, अल्लाह के नबी का लाया हुआ दीन है, कोई मजाक, कोई तमाशा, कोई खेल और कूद नहीं है, कोई मदारी की नौटंकी नहीं है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुबान मुबारका से, जुबान वही तर्जमान से निकली अल्फाज ऐसी है जो कयामत तक के लिए सादिक और मुसल्लम है, बिल्कुल बरहक है, उसके अंदर शक की कोई गुंजाइश नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, मैं अपने नौजवानों से कहता हूँ, आज मगरिब के पहले आने, मगरिब के बाद मस्जिद में आने से पहले पहले अगर हम में से किसी ने अपने माँ बाप का दिल दुखाया है, अपने बाप का दिल दुखाया, अपनी माँ का दिल दुखाया है, तो अल्लाह के वास्ते अपने माँ बाप के सामने सिर्फ एक दफ़ा कह दीजिए, अब्बा हमसे गलती हो गई है, माफ़ फरमा दीजिए। अपने माँ बाप, अपने माँ से कह के आना, अम्मी हमसे गलती हो गई, हमने कभी आपके सामने ज़ोर से बोल दिया, कभी गुस्से में आकर के हमने आपको झड़क दिया, कभी बीवी की मोहब्बत में आकर के हमने आपके हक को मार लिया, जब तक कि तुम अपने माँ से माफ़ी मांग करके नहीं आओगे, अल्लाह के नबी की हदीस ध्यान में रखो कि अल्लाह तुम्हारी मगफरत नहीं फरमा सकता, तो कोई मामूली गुनाह नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी है, एक बेटा है, और उसके बाद आपस में ना इत्तफाकी हो जाती, उनके अब्बा शायर थे, शायर शेर कहते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, उन्होंने अपने दर्द भरे अशआर को सुनाया और उस अशआर के अंदर उन्होंने अपने बेटे की इस बात को बयान किया था जो उसके बेटे ने अपने बाप से कहा था, अपने बाप से जो उसके बेटे ने जो बातें कही थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में उस बाप ने सुनाया। अल्लाह के नबी ने उस बाप को, उस बेटे को बुलाया, बाप को बुलाया और आपके आपके आंखों से आंसू आंसू बह रहे थे, अश्क जारी थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दीदा थे, रो रहे थे, और जब रोने के बाद आपके आंसू खुश्क हो गए तो अल्लाह के नबी ने कहा, नौजवान सुनो, तुम्हारे अंदर जितनी चीज़ें हैं, तुम्हारे पनाह में जितने सामान है, सब तुम्हारे बाप का, तुम्हारा कुछ भी नहीं है। और उस बाप ने उसके अंदर एक दर्द बयान किया था, मैंने अरमानों से तुझे पाला, हमने धूप के अंदर तुम्हारे परवरिश के लिए, तुम्हारी तालीम के लिए, तुम्हारी तरबियत के लिए हमने ये मेहनतें की, ये मुशक्क़तें उठाई और आज तुम, तुम्हारी हड्डियां मजबूत हो गई, तुम ताकतवर हो गए, तुम जवान हो गए, तुम आज अपने बाप से बरात का इजहार करते हो, तुम ये कहते हो कि बाप से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैज़ आया, गज़ब आया और आप नबी होने के बावजूद कहते, खबरदार सुनो ऐ नौजवान, तुम्हारा कुछ भी नहीं है, सब कुछ तुम्हारा बाप का है। इसलिए मेरे भाइयों, मस्जिद आने से पहले अपने माँ बाप से माफ़ी मांग कर के आइए, अगर अल्लाह की रजामंदी चाहते हैं और इस रात को कामयाब बनाना चाहते हैं। तो आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, वला लिमुदमिन खमरिन, इस रात के अंदर शराबी की भी मगफरत नहीं होती है। मुआशरे में, समाज में शराब पी रहे हैं, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया इस रात के अंदर शराबी की भी मगफरत नहीं होती है, इसलिए हम में से जो कोई शराब पीता है, शराब का आदी है, वो शराब से तौबा कर दो, उसके बाद इबादत का अहतमाम करे, तब जाकर के अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाएंगे, तब जाकर के अल्लाह की रहमत और अल्लाह की मगफरत हमें और आपको लेने के लिए लपकेगी, दौड़ेगी, हमारी जानी मुतवज्जो होगी। अगर हमने इन तमाम गुनाहों से पहले तौबा नहीं किया और मस्जिद में आकर के पूरी कुरान को पढ़ दिया, सारी रात हमने नफिल इबादत में गुजार दी, कुछ बईद नहीं है कि अल्लाह ताला सारी इबादतों को, सारी नफिल इबादतों को धुतकार दे, ठुकरा दे, भगा दे अपने दरबार से। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, बड़ी अदब के साथ ये इल्तिमास है, ये दरख्वास्त, ये गुजारिश है कि पहले हम अपनी इस कमियों को, खामियों को, कोताहियों को दूर करें,
पहले गुनाहों से अपना पल्ला झाड़ रहे हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन है, जो शरीयत है, ये सिर्फ शबे बारात के लिए ख़ास नहीं है। आज की रात में हम और आप और हमारे नौजवान, हमारे बूढ़े, हमारे चचा, जितने हमारी माँ और बहनें, जितने लोग इबादत करेंगे, ये सब नफली इबादत है। अल्लाह ताला इसके बारे में कभी नहीं पूछेगा। गौर से सुनिए, नफली इबादत है, इसके बारे में सवाल नहीं होगा। आपने इबादत किया, बहुत अच्छी बात है। आपने इबादत नहीं कही, खा पी करके सो गए, कोई गुनाह नहीं है, कोई गुनाह नहीं है सो जाने पर। लेकिन साल भर की फ़र्ज नमाजों का क्या होगा, जिसके बारे में अल्लाह सबसे पहले सवाल करेगा। साल भर की ज़कात का क्या होगा, जो फ़र्ज है, हर हाल में लाजिम अदा करना है, जिन्होंने ज़कात नहीं दिया, उस ज़कात का क्या होगा। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, पूरे दीन को अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश कीजिए, और इस रात की कदर कीजिए, जितना हो सके इबादत कीजिए, तौबा कीजिए, और अल्लाह के सामने रोइए और गुड़गुड़ाने का माहौल बनाइए। और एक तरफ और ये बात भी याद रहे कि अल्लाह के नबी से जो चीज़ जिस कदर साबित है, उस चीज़ को उसी कदर उसी दर्जे में रखनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात की फजीलत, इस रात की बरकत, इस रात की इफादियत, इस रात की अहमियत को इसलिए बयान किया है कि इस रात का गहरा ताल्लुक, गहरा रब्त और एक बड़ा अजीम रिश्ता है मगफरत से, गुनाहों के मुआफ़ी से, अल्लाह की इबादत से। इसलिए इस रात की अहमियत है। लेकिन अगर हमने जाग करके इस रात में खुशियां मना करके इबादत से हम दूर हो गए, तोहफा इस्तगफार से दूर हो गए, दुरूद पाक से हम दूर हो गए, तो फिर इस रात के अंदर जागना सवाब नहीं बल्कि गुनाह है। मैंने इससे पहले भी कभी मिसाल दिया होगा कि एक आदमी शराब पीता है मस्जिद के बाहर दूसरी जगह, तो उसका गुनाह नॉर्मल गुनाह है। लेकिन अगर वही शराबी मस्जिद में बैठ करके शराब पीता है, तो उसका गुनाह डबल और एक बड़ा अजीम और सख्त गुनाह हो जाता है। इसलिए इस अजमत वाली रात के अंदर, इस बरकत और मगफरत वाली रात के अंदर, अगर आदमी जाग करके सिर्फ उल्लड़बाजी करता है, सिर्फ शोर मजाता है और एक महफिलें सजाता है, गप्पियाँ करता है, बहस मुबासा करता है, किस्से कहानियाँ करता है, तो ये सब जागना सवाब नहीं बल्कि गुनाह है, अजाब है, पकड़ का बाइस है। इसलिए अल्लाह के नबी ने जो हमें तालीम दी है, वो सिर्फ दो चीज़ों की तालीम दी है, एक अल्लाह की इबादत की, चाहे जैसी इबादत हो, और एक अपने साबिका गुनाहों की मगफरत की। मैंने हदीस पढ़ा, हल मिन मुस्तग़फिरिन फ़अस्तग़फ़िरहू, है कोई मगफरत तलब करने वाला, गुनाहों की बख्शिश चाहने वाला, जिसके गुनाहों को मैं माफ़ कर दूँ। और उसके बाद एक और चीज़ है जिसका ताल्लुक मसले से है, कि इस रात के अंदर इबादत का ताल्लुक किस तरह का है, इस रात के अंदर हमें इबादत कैसे करनी चाहिए, उस इबादत का मनहज और उसका तरीका कार क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले एक बात जहन में रखी जाए कि इस रात के अंदर जितनी इबादतें सब नफिल है, और नफिल इबादत की, नफिल नमाज की जमात नहीं होती है, इसलिए इस रात के अंदर जमात बिल्कुल ना करें। और दूसरी बात यह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में और खैरुल कुरून के ज़माने में, यानी सहाबा के ज़माने में, ताबईन के ज़माने में, तबे ताबईन के ज़माने में, इस रात के अंदर इबादत करने का जो तरीका था, जो मनहज था, वो ये था कि हर आदमी अपने अपने घरों में तन्हाई में इबादत करें, मेला लगा करके, मस्जिदों को भर करके, मदरसों को भर करके, मकतबों को भर करके। ये गलत तरीका है, ये हमारे अकाबिर के अंदर, उम्मत के अंदर, सहाबा कराम के अंदर, औलिया अल्लाह के अंदर ये तरीका नहीं है। इनफरादी इबादत करे, अकेले में इबादत करे, तन्हाई में इबादत करे। क्यों? इसलिए कि जब 10 लोग जमा होंगे, जो 10 मिनट इबादत करेंगे, तो 5 मिनट गुफ्तगू भी करेंगे, 5-7 मिनट हंसी मजाक भी करेंगे नौजवान, और फिर जो इबादत, जो दुआ, जो इस्तगफार हमने किया है, वो सब उस गुनाहों की वजह से, उस मस्ती की वजह से और उस बेअतदाली की वजह से भी असर हो जाएंगे। इसलिए कोशिश ये करें कि तन्हाई में इबादत करें, गोशा नशीनी अख्तियार करके इबादत करें। और दूसरी चीज़ का जो ताल्लुक है रोज़े से, कल का जो रोज़ा रखते हैं आमतौर पर, ये सिर्फ एक हदीस मुबारक से साबित है, और वो हदीस की भी रवायत यानी सही नहीं है, बिल्कुल ये बिल्कुल पक्की हदीस नहीं है। इसलिए रोज़ा रखना कल भी कोई ज़रूरी नहीं है, कोई आदमी रख ले तो अच्छी बात है, दो रोज़ा रखे कोई बात नहीं है, नफिल रोज़ा हो जाएगा। लेकिन ज़रूरी ये ना समझे कि हमें कल ही रखना है, कल छोड़ कर परसों रखें, उसके बाद जब जी चाहे तब रखें, कोई मुश्किल नहीं है, दो रखें, चार रखें एक के अलावा। और तीसरी चीज़ जो है कब्रिस्तान जाने की, हमारे माशरे में क्या होता है, हम कब्रिस्तानों को सजाते हैं, लाइटिंग करते हैं, ये है तमाम, वो है तमाम, ये सब लगव है, अबस है।
पूरे हदीस मुबारक के ज़खीरे में सिर्फ एक रवायत मिलती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान गए और पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार गए, सिर्फ एक बार। और फिर आपने सहाबा कराम को हुक्म नहीं दिया कि मैं कब्रिस्तान गया हूँ, मैं जा रहा हूँ, तुम भी चलो, तुम भी जाओ, तुम भी जाने के अहतमाम करो। जी नहीं, पूरी हदीस की किताबों में सिर्फ एक रवायत मिलती है, वो भी ज़ईफ़, कि अल्लाह के नबी कब्रिस्तान गए। ठीक है, अल्लाह के नबी की सुन्नत है, हम और आप ज़िंदगी में एक बार चले गए, बहुत हो गया। और दीगर हदीस के अंदर कब्रिस्तान जाने की बहुत फजीलत है, लेकिन पूरे साल के लिए, सिर्फ शबे बरात और सुबरात के लिए नहीं है। साल में हम कभी नहीं जाते हैं, जुमा को नहीं जाते हैं, जुमरात को नहीं जाते हैं, हफ्ता में कभी नहीं जाते, साल ज़िंदगी गुजर जाती, कभी नहीं जाते हैं, और शबे बरात में पूरे कब्रिस्तान में मेला ठेला भीड़ भड़कम लगा दिए लाइट करके। तो ये गैर मुनासिब तरीका है, हमारे अकाबिर में ये तरीका, सहाबा कराम में ये तरीका राइज नहीं था, और आज भी जो अल्लाह के वली उनके यहाँ ये तरीका राइज नहीं है। ये तमाम चीज़ों पर हमें ख्याल रखना है, ध्यान रखना है। और इस रात के अंदर इबादत के साथ सबसे पहले मुआशरती खराबी जो मैंने बताया, ये छः बुराइयाँ, शिर्क, शराब नोशी, तकलीफ़ देना रिश्तेदारों को, माँ बाप का हक तलफी, और इसी तरीके से अपने लुंगी और पैजामे को टखनों से नीचे करना, इन तमाम गुनाहों से जुमा के बाद पहले तौबा कीजिए, अपने माँ बाप से माफ़ी मांग लीजिए, अपने इजार को, अपने पैजामे को, पैंट को, लुंगी को ऊपर करने का अहद कीजिए, शराब जो पीते हैं शराब छोड़ देने का अहद कीजिए, उसके बाद अल्लाह के सामने रोइए, गिड़गिड़ाइए, यकीनन अल्लाह की रहमत बहुत वसी, अल्लाह ताला लम्हे में माफ़ कर देगा। नबी साहब, नबी पाक अलैहिस्सलाम का सदक के सदका और आपके तुफैल में दुआ कीजिए, अल्लाह ताला सब माफ़ कर देगा, कोई मुश्किल नहीं है, अल्लाह तो एक रहमत ढूंढता है। इसलिए मेरे भाई अल्लामा इकबाल ने कहा कि चाहते तो सब है कि हो औजे सुरैया पे मुकीम, औजे सुरैया एकदम बुलंद मकाम, आसमानों से बुलंद, अल्लाह के नज़दीक एकदम मकबूल, यानी सब चाहते कि इस रात में हमारी मगफरत हो जाए, लेकिन मगफरत की तो भी कुछ शरायत हैं। चाहते सब हैं कि हो औजे सुरैया पे मकाम, पहले ऐसा कोई पैदा तो करे कल्बे सलीम, पहले दिल को सवारिए, तौबा कीजिए, उसके बाद अल्लाह के सामने आइए, रोइए, गिड़गिड़ाइए। अल्लाह ताला हमें भी और आपको भी और तमाम नौजवानों को इस रात की कदर करने की तौफीक अता फरमाए, हर तरह की गुनाहों से, हर तरह के रस्म रवाज से, बिदात से, खुराफात से, बेअतदाली से, गुनाहों से हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला कहने से सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।